हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज हम लोग देखने वाले हैं हार्ड डिस्क जो किट किट साउंड करता है। आपका लैपटॉप चल रहा है, थोड़ा स्लो हो गया है, हार्ड डिस्क में साउंड आ रही है, तो उसको कैसे हम लोग ठीक करने वाले हैं। तो हार्ड डिस्क में इनके कुछ स्क्रूज़ होते हैं, वो आपको खोलना है और ऐसे स्पेस में खोलना है जहाँ का ज़्यादा लाइट ना हो। ये मैं आपको दिखाने के लिए इस लाइट पे खोल रहा हूँ, इस लाइट पे आपको नहीं खोलना है। तो ये ऊपर का जो भी रैपर होगा वो आप हटा लेंगे, तो अंदर में हिडन 2 स्क्रूज़ रहते हैं, वो आपको खोलना पड़ेगा। बेसिकली क्या होता है, सब आदमी खोलते हैं, सब लोग, तो अंदर का स्क्रू 2 नहीं खोलते हैं और वो जब खींचते हैं तो वो चदरा जो है उसका ऊपर का पार्ट डैमेज हो जाता है और हार्ड डिस्क फिर वो बेकार हो जाती है। तो ये प्लास्टिक आपको हटा लेना है, उसके बाद आपको खोलना है। वीडियो को मैं थोड़ा फास्ट कर दे रहा हूँ ताकि ये वीडियो कुछ ज़्यादा लंबा ना हो जाए। और इसी तरह से आप सारे स्क्रूज़ जो हैं वो खोल लेंगे, सारे के सारे खोल लेना है। सारे स्क्रू हमने खोल लिए हैं और अब इसका जो ढक्कन है, ऊपर का कैप हमें निकालना है। बहुत ही आराम से निकालना है। और आपको पहले बताया था, ये एकदम डार्क प्लेस होना चाहिए, मतलब ज़्यादा लाइट रोशनी नहीं होनी चाहिए। ये मैं वीडियो बनाने के लिए आपको लाइट में दिखा रहा हूँ। ये देखिए, ये हमारा बहुत ही खूबसूरत सा हार्ड डिस्क है। आप डेस्कटॉप की हार्ड डिस्क खोलो या लैपटॉप की, इतनी ही खूबसूरत मिलेगी अंदर में। ये देख सकते हैं। अब देखिए, इसका जो ये हेड है, ये हेड जो है वो रीड करता है इस कैसेट को, तो इसका हेड फंस जाता है। तो जब आप लैपटॉप चालू करते हैं तो इसकी साउंड जो है कट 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 आवाज़ करती है, विंडोज़ स्टार्ट नहीं होता है, डंप ब्लू स्क्रीन मार के बंद हो जाती है। तो ये सब हार्ड डिस्क का प्रॉब्लम होता है। तो इसे हमें ठीक करना है कैसे? इस हेड को किसी पतली सी चीज़, टीज़र या कोई भी माइनस स्क्रूड्राइवर की मदद से आप इसको उठाना है। और ये जो प्लेट है, इसको राउंड करते हुए आपको जैसे जैसे राउंड करते जाएंगे, ये साइड चला जाएगा। बहुत ही सावधानी से करना है फ्रेंड। अगर प्लेट में एक भी स्क्रैच हो गई तो वो हार्ड डिस्क आपका फिर से काम नहीं आएगा। ये देखिए, ये हमारा हार्ड डिस्क का प्लेट एकदम रोटेट हो रहा है और ये मेरा हेड जो है वो अपनी जगह केबिन में चला आया है। अब जैसे ही हमने हार्ड डिस्क को खोला था, उसी तरीके से पैक कर देना है। ध्यान रखना है कि इसके अंदर कुछ डस्ट ना गिरे। अगर डस्ट गिरी हो तो आप एयर की मदद से या फूंक मार के उस डस्ट को हटा सकते हैं। हाथ से टच नहीं करना है। तो जैसे मैंने सारा स्क्रूज खोला था, वो स्क्रू सारे टाइट कर देते हैं। सारे स्क्रू लगा दिए हैं। ये आपका हार्ड डिस्क जो है वो 100% ओके हो चुका है। आप इसे लैपटॉप पे लगा के ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल कर लें और ये लैपटॉप बहुत अच्छा चलेगा और हार्ड डिस्क की साउंड नहीं आएगी।